3 अमेजिंग एनिमल फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हो एक ऑक्टोपस के एक नहीं, दो नहीं बल्कि 3 दिल होते हैं। फैक्ट नंबर 2, एक शार्क अपनी पूरी जिंदगी में 20,000 से ज्यादा दांत बदलता है। फैक्ट नंबर 3, एक ऊंट बिना पानी पिए 2 दिन नहीं, 3 दिन नहीं बल्कि पूरे 2 हफ्ते रह सकता है। फॉलो फॉर मोर माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स। सब्सक्राइब।